नमस्ते दोस्तों, लिव टू ईट में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाएंगे साबूदाना और समा के चावल की इडली। ये बहुत टेस्टी इडली होगी। इसके लिए हमने आधा कप साबूदाना रात में भिगो कर रख दिया था और देखिए ये बिल्कुल फूल गया है, एकदम सॉफ्ट हो रहा है। इसी तरह हमने चावल भी भिगो कर रख दिए थे और इनका पानी ड्रेन कर दिया है। और ये आधा कप हमने छाछ लिया है। एक मिक्सर जार ले लेंगे, इसमें अब हम ये साबूदाना डाल लेंगे, साथ में ये हम समा के चावल भी डाल देंगे। इसमें हम पानी करा के ऐड नहीं करेंगे और ये छाछ डाल के हम इसको फाइन पीस लेंगे। साबूदाना और चावल हमने देखिए फाइन पीस लिए हैं एकदम। इसको पीसने में ज़्यादा टाइम नहीं लगा, 5 मिनट लगे। अब इसमें हम ये 1 छोटा चम्मच सेंधा नमक डाल देंगे और साथ में ये 1 छोटा चम्मच हमने नींबू का रस ले लिया, इसको भी डाल देंगे और इसको डाल के हम अच्छे से 20 से 30 सेकंड खूब अच्छे से चला लेंगे। सेकंड हमने अच्छे से चला लिया है। अब इसको हम इस तरह से थोड़ा सा 10-15 सेकंड इस तरह से उछालते हुए करेंगे। इससे सॉफ्टनेस आएगी हमारी इडली में। उसके बाद हम 1 मिनट इसको खूब अच्छे से चलाएंगे। हमने अच्छे से चला लिया है। अब इसको हम हाथ से इस तरह से थोड़ी सी देर करेंगे सॉफ्टनेस लाने के लिए, कम से कम 2 मिनट के करीब। ये साबूदाने का बैटर हमने अच्छे से फेंट लिया है। अब इस तरह का हम सांचा लेंगे इडली का। ये हम माइक्रोवेव में बनाएंगे। आप इनको गैस पे भी बना सकते हैं। गैस पे 12 से 15 मिनट लगेंगे बनाने में। अब इन सांचों को हमने पहले से ही ग्रीस कर लिया था घी से। आप तेल से भी कर सकते हैं। इस तरह से हम मोल्ड भर लेंगे। तो हमने भर के तैयार कर लिए हैं। अब इसमें हम 1 कप पानी डाल देंगे और इसमें हम ये मोल्ड्स रख लेंगे। माइक्रो मोड पर हम ये 5 मिनट के लिए रखेंगे माइक्रोवेव में। इडली हम देख लेते हैं। देखिए बन के तैयार हो गई है। इनको हम निकाल लेते हैं। सारी इडलियाँ बनके तैयार हो गई हैं। हम इनको ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन मैं इनको और अट्रैक्टिव बनाऊंगी। गैस पर हम एक पैन रख लेंगे। इसमें हम 1 चम्मच तेल डाल देंगे। तेल या घी जो भी आप पसंद करें। इसको हम गरम होने देंगे। ये गरम हो गया है। अब इसमें हम ये हरी मिर्च कटी हुई डाल देंगे। ये 4 हरी मिर्च हमने ले ली और इनको हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। देखिए हरी मिर्च हमने फ्राई कर ली है। आप अगर जीरा वगैरह खाते हैं तो वो भी डाल सकते हैं व्रत में। हम लोग नहीं खाते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा कटा हुआ धनिया डाल देंगे। हम लोग करी पत्ता भी नहीं खाते, आप चाहें तो करी पत्ता डाल दें। अब इसमें हम इडलियाँ रख देंगे। इडलियाँ हमने रख दी हैं। अब 1 मिनट तक हम इसी तरह से इधर से सेक लेंगे। तो 1 मिनट हो गया है। अब इनको हम बदल लेते हैं। ये आसानी से बदल ली जाएंगी। फ्लेम हमने एकदम स्लो कर रखी है। इस तरफ से सीखते हुए 1 मिनट हो गया है। इधर भी बदल लेते हैं। इसी तरह से हम 1 मिनट और सेक लेते हैं बदलते बदलते। साबूदाना की इडली बनके तैयार है। गैस हम
बंद कर लेते हैं और इनको हम सर्व कर लेते हैं। साबूदाने की टेस्टी इडली बनके तैयार है। देखिए खूबसूरत कितनी लग रही है और खाने में ये और भी टेस्टी है। देखिए एक मैं तोड़ के दिखाती हूँ, ये एकदम सॉफ्ट बनी है। देखिए, तो आप इनको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। हम ये व्रत में तो बना ही सकते हैं और ऐसे भी हम बना के खा सकते हैं, बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, या फिर कुछ नया खाने का मन हो तो हम इसको ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।